हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। दोस्तों, स्वागत है गल्फ़ जॉब की दुनिया में। तो गल्फ़ जॉब रिक्वायरमेंट में आपका स्वागत है। चलते हैं रिक्वायरमेंट की ओर। अर्जेंट रिक्वायरमेंट फॉर यूएई के लिए क्लाइंट इंटरव्यू है चंडीगढ़ में 20 तारीख को 2023 दिसंबर को। एयरपोर्ट लोडर चाहिए 1080 सैलरी प्लस ओवर टाइम। एयरक्राफ्ट क्लीनर चाहिए 1080 एयर प्लस ओवर टाइम। मेट्रो क्लीनर चाहिए। अगर आप एयरपोर्ट के काम में जाना चाहते हैं, हल्का फुल्का काम करना चाहते हैं, 10-12 पास हैं, कोई भी काम नहीं आता है, तो आप जल्दी से जल्दी चंडीगढ़ ऑफिस में आएँ। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया है वीडियो में भी, और हर रिक्वायरमेंट डालते हैं उसमें वीडियो में हम लोग अपना जो है उसमें अपना कॉन्टैक्ट नंबर देते हैं, व्हाट्सअप नंबर देते हैं। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर वीडियो पे नए हैं तो। बेल रिपीटेड शिमी गफ्ट कंपनी, ट्रांसगार्ड कंपनी दुबई के लिए बहुत ही फास्ट वीज़ा है हमारे पास में। तो हमारे ऑफिस में ये इंटरव्यू है। देखिए 20 तारीख को चंडीगढ़ में, 21 तारीख को जलंधर में क्लाइंट इंटरव्यू है एट आवर ऑफिस। तो आप बाहर जाना चाहते हैं, फास्ट वीज़ा लेना चाहते हैं, तो जल्दी से जल्दी गल्फ़ जॉब रिक्वायरमेंट में कॉन्टैक्ट करें, हमारे पास मैसेज करें। हमारा व्हाट्सएप में ग्रुप है, आपको ग्रुप में ऐड करेंगे। नई नई रिक्वायरमेंट आपको डेली मिलती रहेंगी। और आप वीडियो देख रहे हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चंडीगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश से हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट रिक्वायरमेंट फास्ट वीज़ा है एवेंसन लोडर और एयरक्राफ्ट क्लीनर। ये अगर आप एयरपोर्ट लोडर में जाना चाहते हैं, इंग्लिश लेवल 2 है, और एयरक्राफ्ट क्लीनर में जाना चाहते हैं, इंग्लिश लेवल 2 चाहिए इसके लिए। और एज जो है तो 21 से लेके 39 चाहिए, 21 से लेके 39 साल तक की एज चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं चंडीगढ़ ऑफिस में। तो आप जल्दी से जल्दी चंडीगढ़ ऑफिस में विजिट करें। हमारे ऑफिस में ऑनलाइन में कोई भी हमारे पास कांटेक्ट ना करें, जो भी है हमारे ऑफिस में आएँ, ऑफिस से काम करवाएं। ये फ्रॉडी वाला काम अपने पास नहीं होता है कि ऑनलाइन वाले कभी पे फ़ोन ना करें। तो नेक्स्ट रिक्वायरमेंट देखते हैं। अर्जेंट रिक्वायरमेंट फॉर यूए क्लाइंट इंटरव्यू जो चंडीगढ़ में 20 तारीख को एयरपोर्ट लोडर के होने वाले हैं। एयरक्राफ्ट क्लीनर के, मेट्रो क्लीनर, एयरपोर्ट क्लीनर, मेट्रो क्लीनर, इसमें अच्छी सैलरी है, 1100 सैलरी है प्लस ओवर टाइम है। जल्दी करें दोस्तों, गोल्डन चांस है। आप हमारे ऑफिस में 20 तारीख को पहुंचें और इंटरव्यू करवाएं। खर्चा भी इसका ज़्यादा नहीं है और फास्ट वीज़ा है। 1 हफ़्ता मतलब 10 दिन 12 दिन में आपकी फ़्लाइट करवा देंगे। और ये हमारे चंडीगढ़ ऑफिस में 20 तारीख को इंटरव्यू है। एयरपोर्ट लोडर, एयरक्राफ्ट क्लीनर, मेट्रो क्लीनर। फ़ौरन जाने के लिए आप जल्दी से जल्दी दुबई जाने के लिए हमारे साथ कांटेक्ट करें। और नेक्स्ट रिक्वायरमेंट देखिए, एयरपोर्ट लोडर, एयरक्राफ्ट क्लीनर, मेट्रो क्लीनर। सैलरी भी इसमें अच्छी है, 1100 सैलरी है प्लस ओवर टाइम मिलेगा। बाद में 1 साल में इंक्रीमेंट लगता है, एक साल में सैलरी बढ़ती रहती है, 6 महीने में सैलरी बढ़ती रहती है। तो आप इसके हिसाब से जल्दी जाएँ और ढेरों पैसा कमाएँ। और फास्ट वीज़ा है, बहुत सी रिक्वायरमेंट है हमारे ऑफिस में आ रखी है। तो आप इसके लिए एयरपोर्ट लोडर में जाना चाहते हैं, एयरक्राफ्ट क्लीनर में जाना चाहते हैं, मेट्रो क्लीनर में जाना चाहते हैं, एवेंसन लोडर, कार्गो लोडर, तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये रिक्वायरमेंट है हम देख क्लाइंट इंटरव्यू एट चंडीगढ़, 20 तारीख को चंडीगढ़ में ऑफिस में इंटरव्यू है। और दूसरी जो आई है क्रोटिया के लिए डिलीवरी बॉय की, इसके लिए सैलरी आपको अच्छी मिलेगी और रहना खाना सब कुछ कंपनी की तरफ फ्री है। ये क्रोटिया के यूरोप कंट्री के लिए आपको डिलीवरी बॉय है, इंग्लिश थोड़ा अच्छी आनी चाहिए। और ये इसके भी इंटरव्यू आप 21 तारीख को हमारे ऑफिस में आ सकते हैं। 21 तारीख को हमारे चंडीगढ़ ऑफिस में इसके इंटरव्यू हैं। तो दोस्तों जल्दी करें, देरी ना करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हम ऐसी वीडियो देखने के लिए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी। और लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों में शेयर करें। और जो दूसरी है, बुल्गारिया के लिए फैक्ट्री हेल्पर चाहिए और प्रोडक्शन हेल्पर चाहिए, कंस्ट्रक्शन हेल्पर चाहिए। जितने भी हेल्पर है हर किस्म हर तरह के, वो हमें बुल्गारिया के लिए चाहिए। तो ये विदाउट इंटरव्यू है बुल्गारिया के लिए। और क्रोटिया के लिए जो है उसके इंटरव्यू 21 तारीख को है। आप जल्दी से जल्दी चंडीगढ़ ऑफिस में आएँ और अपना इंटरव्यू करवाएँ और जल्दी से जल्दी पास होकर बुल्गारिया और क्रोटिया, दुबई, कतर, ओमान, सऊदी, हर तरह की कंट्री में आप जा सकते हैं। हमारे पास एकदम पक्का काम होगा, पहले कोई भी पैसा नहीं लगेगा आपका इंटरव्यू का। बहुत से लोग क्या करते हैं, इंटरव्यू के पैसे लेते हैं। हम लोग बिना पैसे के इंटरव्यू करवाएंगे आपका। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों